हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं मुकेश कुमार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस प्रकृति योग चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं उज्जयी प्राणायाम के बारे में। दोस्तों बहुत ही अच्छा प्राणायाम है ये। बहुत सारे लोग थायराइड की समस्या से पीड़ित हैं। बहुत सारे लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को कफ दोष की समस्या रहती है, जिनके शरीर में बलगम बहुत ज़्यादा बनता है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको खर्राटे बहुत आते हैं, स्नोरिंग बहुत ज़्यादा आती है। अगर आप चाहते हैं इन सभी बीमारियों से पूरी तरह से अपने आप को क्योर करना, तो आपके लिए उज्जयी प्राणायाम से बढ़िया और कुछ नहीं हो सकता। दोस्तों आज हम बात करेंगे सबसे पहले इसकी राइट टेक्निक क्या है, उसके बाद में इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद में इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इसकी राइट टेक्निक जानना बहुत ज़रूरी है। आप बिल्कुल कंफर्टेबल होकर के किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं। पद्मासन में बैठ सकते हैं, वज्रासन में बैठ सकते हैं, सुखासन में बैठ सकते हैं। स्पाइन पूरा सीधा रखें, दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में इस तरह से बनाएं। चेहरे को, गर्दन को बिल्कुल सीधा रखें, चेहरे पे हल्की सी स्माइल रखें। गले को टाइट करते हुए आपको लंबा गहरा सांस लेना है। गले को अंकुचन करते हुए, गले को सिकोड़ते हुए हमें लंबा गहरा सांस लेना है। फिर हम श्वास को कुछ देर के लिए अंदर होल्ड करेंगे, फिर राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे, फिर लेफ्ट से धीरे से श्वास को बाहर छोड़ देंगे। मैं करके बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए। लंबा गहरा सांस लेंगे नॉस्ट्रिल से, गले को टाइट करते हुए, गले का संकुचन करते हुए, दोस्तों आप इसका अभ्यास 5 मिनट से लेकर के 10 मिनट तक इसका अभ्यास कर सकते हैं। अगर आप नियमित रूप से इसका अभ्यास करेंगे तो आपको बहुत सारे फायदे होंगे। बहुत ही अच्छा प्राणायाम। दोस्तों यह प्राणायाम हमारे थायराइड ग्लैंड, पैराथायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करता है, स्टिमुलेट करता है। जो भी लोग थायराइड की समस्या से परेशान हैं वो लोग इसका जरूर अभ्यास करें, उनको बहुत लाभ होगा। पूरी तरह से इस बीमारी को, थायराइड की समस्या को पूरी तरह से क्योर कर सकते हैं। दोस्तों हमारे शरीर में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को ये बैलेंस करता है। दोस्तों हमारे शरीर में हार्मोन्स को ये प्राणायाम बैलेंस करता है। दोस्तों हमारे गले से संबंधित बहुत सारे विकार होते हैं, उन सभी को ये क्योर करता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को टीबी की समस्या होती है, अस्थमा की समस्या होती है, पूरी तरह से सांस नहीं ले पाते। अगर वो नियमित रूप से इसका अभ्यास करते हैं तो पूरी तरह से इनको क्योर कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग हैं जिनको खर्राटे बहुत आते हैं, काफ़ी परेशान है। अगर वो नियमित रूप से इसका अभ्यास करते हैं तो स्नोरिंग जैसी समस्या को पूरी तरह से क्योर कर सकते हैं। गायक है जो रियाज का अभ्यास करते हैं, अगर वो उज्जयी प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो उनकी आवाज़ में और ज़्यादा मधुरता आती है, और ज़्यादा सुरीली आवाज़ हो जाएगी उनकी। दोस्तों यह प्राणायाम हमारे एजिंग प्रोसेस को स्लो कर देता है, आप हमेशा यंग दिखने लगते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग हैं जिनको कफ बहुत ज़्यादा बनता है शरीर में, जिनके शरीर में बलगम बहुत ज़्यादा बनता है। अगर वो नियमित रूप से इसका अभ्यास करेंगे तो पूरी तरह से उन बीमारियों को क्योर कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करेंगे इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या क्या है इस प्राणायाम के। जो भी लो बीपी के पेशेंट हैं वो इसका अभ्यास ना करें। दोस्तों जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, जिनको हार्ट डिजीज की समस्या है, वो लोग श्वास लेने के बाद कुंभक ना करें, ब्रेथ को अंदर होल्ड ना करें, वो श्वास लें और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से बाहर छोड़ दें। दोस्तों आप इसका अभ्यास सुबह सुबह ताज़ी हवाओं में, खुली हवाओं में और खाली पेट अभ्यास करें, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप नियमित रूप से इसका अभ्यास करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों हम एवरी वीक नया वीडियो लेके आते हैं प्राणायाम से रिलेटेड,
योगा से रिलेटेड, न्यूट्रिशन से रिलेटेड, आयुर्वेदा से रिलेटेड, उसका नोटिफिकेशन आपके पास डायरेक्ट आ जाएगा। धन्यवाद, थैंक यू।